हेलो अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल नमस्ते। तो कैसी है मेरी यूट्यूब कम्युनिटी। तो आज हम जा रहे हैं हमारी बाइक की सर्विस करवाने अय्याज भाई के गैरेज पे। जैसे कि लास्ट बार हम लोग करवाया था, अब उसकी भी मैंने वीडियोस डाली थी 2 पार्ट्स में, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा मैं। तो वहीं पे जा रहे हैं, काफ़ी टाइम हो गया है बाइक की सर्विस नहीं करवाई है। तो और बारिश भी आ गया है एंड लगभग स्टार्ट ही हो गया है समझो। तो बाइक में काफ़ी प्रॉब्लम्स आने लगेंगी, इसलिए अभी सर्विस करवा देंगे और फिर सीधा बारिश के बाद करवाएंगे। तो आइए, तो हम पहुंच गए हैं अय्याज भाई के गैरेज पे। ये अल्ताफ़ भाई है सामने, ये नया बंदा है। पहले जो था वो नहीं है, अभी नया बंदा हो गया, नया मैकेनिक आ गया भाई के पास। तो अल्ताफ़ भाई आज क्या सर्विस में क्या क्या करने वाले हो आप? टायर खोलेंगे, हाँ, लाइनर साफ करेंगे, हाँ, फिल्टर साफ करेंगे, हाँ, ऑयल चेंज करेंगे और कार्बोरेटर सेटिंग करेंगे और ये साफ करेंगे। और एवरेज भी थोड़ा कम दे रहा है, वो भी देख लेना। हाँ हाँ ठीक है। ठीक है, तो ये हमारी प्यारी हॉर्नेट आज सर्विस में। तो हमारा हॉर्नेट का हो गया है सर्विस। तो इसमें हमने ज़्यादा कुछ नहीं किया। अभी अल्ताफ़ भाई बताएंगे क्या क्या एक्स्ट्रा चीज़ हुआ उसमें। अल्ताफ़ भाई बताओ ज़रा। सब हो गया भाई, इसका लाइनर विनर सब साफ हो गया, आगे डिस्क पीछे का लाइनर, फिल्टर हाँ, हाँ, और अपना कार्बोरेटर पूरा साफ हो गया। हाँ, बाकी सब फाइनल हो गया, सेटिंग वेटिंग सब कुछ हो गया। उसके बाद वॉशिंग कराना बाकी। फिल्टर नया डाले, एयर फिल्टर। हाँ, एयर फिल्टर तो हो गया पूरा गाड़ी सर्विस, बस वॉशिंग करवाना बाकी है। एयर फिल्टर नया डाला एंड एयर फिल्टर नया डालने के बाद इसका क्या बोलते हैं, कार्बोरेटर भी क्लीन किया। गाड़ी हो गया मस्त, अभी रेडी टू गो। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।